वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जिथे जाए बह मेरा सतगुरु, सो थान सुहावा राम राजे। आम तौर पर गुरु साहब जी फरमान करते हैं, और देशों विदेशों में देखते हैं कि जिथे जिथे भी सिख संगत पंजाब नूं छड्ड के, अपने घर नूं छड्ड के दूर दराड़े देशों में जाके उन्होंने डेरे लाए आ, तो उन्होंने सब तो पहला जिहड़े सतगुरु के स्थान है वह बनाए आ, अपने घर उन्होंने बाद च बनाए आ, पर उन्होंने भी शायद गुरु साहब जी की बहुत वड्डी कृपा होवेगी, रहमत होवेगी, जिन्होंने उन्होंने सोझी बख्शी, उन्होंने हिम्मत दी। सो इहो जिहे गुरु घरां की उसारी तामीर करन वास्ते उन्होंने शक्ति दिती, उन्होंने जथेबंदक तौर के उत्ते इकट्ठे होए, तो उन्होंने इहो जिहे सोहणे सोहणे कार्ज सवारे। अज दुनिया के हर मुल्क देखते हैं जो केसरी निशान साहब है वह बड़ियां उचाइया उत्ते झूल रहा है। इहो जिहे हालातों के देखते हैं कि अज सिख चाल की टीम पहुँची है एक विशेष सद्दे उत्ते गुरु नानक गुरद्वारा होली बोन्स लैस्टर विखे। ये गुरद्वारा साहब जिहड़ा कि 1967-68 दे विच होंद विच आया, पर उस तो पहला भी दसते हैं कि 1960 तो भी इत्थे जिहड़ियां संगतां आउणियां शुरू होईयां लैस्टर दे विच, वो प्राइवेट घरां दे विच गुरु ग्रंथ साहिब जी का प्रकाश करके नितनेम करिया करदे सन, जुड़िया करदे सन। ऐतवार दी ऐतवार जिहड़ा दीवान सजदा सी, क्योंकि लोगों के कोल बहुत समा घट हुंदा सी, परिवार बहुत घट हुंदे सन उन्हां दिनां दे विच, और उन्हां दिनां तो देखते हैं कि जे आपां 68 दी वी गल करिए तां तकरीबन 55-56 साल तो यह जिहड़ा गुरद्वारा होंद विच आया, और इस वेले यह भी देखा जा रहा है कि लैस्टर दे विच ही घट्टो घट्ट 9 गुरद्वारा साहब स्थापित हो चुके हैं। सो सिख संगतां दी जिहड़ी इह बहुत ही उन्हां दा हिम्मत ते उपराला है उन्हां दा, सारियां संगतां दा जिन्होंने अपने रुझेवें विच समां कढ के गुरु साहब दे स्थान बनाए ने, और नाल दी नाल उन्होंने एजुकेशन दे खेत्र दे विच भी, खेडां दे खेत्र दे विच भी नौजवानों नूं बहुत सहयोग दिता है। सो जिवें कि दस्सिया है कि अज असीं आए हाँ गुरु नानक गुरद्वारा 9 होली बोन्स विखे, और समें दे नाल नाल तुहानूं पता है इन्हां पुरानियां इमारतां नूं सुंदर बनाउण वास्ते जिहड़ियां इस वेले नवें जमाने दीआं सहूलतां ने ਉਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕਾਰਜ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਖਾਸ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤਕਰੀਬਨ 6-7 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉਹ ਇਸ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੀਗੇ ਉਲੀਕੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੰਪੂਰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਔਰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਾਰਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹਨ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਕੀ ਸਕੀਮਾਂ ਹਨ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸਰਦਾਰ ਅਜਮੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਸਰਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਹਿਯੋਗੀ ਟੀਮ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਦੱਸੇਗੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਜਾਂ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੋਰਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਗਲੋਬਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਉਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪਿੰਡ ਬਣ ਗਈ ਹੈ, ਸੋ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲਣੀ ਬੜੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ। ਤੋ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸੁਪਨਾ ਲਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕੇ ਸਨ ਅਤੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਸੋ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪੱਚੂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਮਾਹਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਿਆ ਦਿਹਾੜਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪ੍ਰਬੰਧ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੱਗੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਰੀਮੋਡਰਨਾਈਜ਼ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜਾਂ ਨਵਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜੀ AGM ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਇਨ ਕੇਸ ਐਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੈਨ ਰੀਮੋਡਰਨਾਈਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਰੰਭਤਾ ਰੀਮੋਡਰਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ, ਪਲੈਨਿੰਗ ਦੀਆਂ ਪਰਮਿਸ਼ਨਾਂ ਕਰਕੇ ਕਾਫੀ ਸਮਾਂ ਲੱਗਾ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਨਸਾਈਡ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਆ ਉਹ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬੇਸਮੈਂਟ ਹਾਲੇ ਰਹਿੰਦਾ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਆਊਟਸਾਈਡ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿਣਾ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਮੁੱਚੇ ਹੀ ਲੈਸਟਰ ਅਤੇ ਲੈਸਟਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਹੁੰਮਾ ਕੇ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਜੀਆਂ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਗਿਆ ਲੈ ਕੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਰ ਕੀਤੀ ਆ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ
इनडोर का प्रोजैक्ट सारा सिरे चाढ़िया, जिहड़ा कि मेरे नाल जनरल सैकटरी गुरदीप सिंह जी पावला, सतनाम सिंह जी जिन्हां ने कि बहुत ही कम करवाया, सारे हालां की जिम्मेवारी लई उन्हूं नेपड़े चाढ़िया, सुरजीत सिंह जी पासला, ज्ञानी गुरदयाल सिंह जी, ज्ञानी कीर सिंह जी, तो इन्हों का धनवाद है सारिया का, साडा बहुत ही साथ दिता। अज का जिहड़ा सद्दा पत्र है सारी समुची संगत नूं, थ्रू द कोहिनूर रेडियो, थ्रू द तुहाडे सिख चैनल नूं असीं जीआं आखते हाँ कि जिहड़ा बर्मिंगम तो चल के लैस्टर दे विच अज गुरु महाराज की अपार कृपा सचखंड दे विच जिहड़ी रिकॉर्डिंग करन लगे ने, तो इन्हां नूं असीं प्रबंध वालों तो इत्थे दी संगत वालों लैस्टर शहर की संगत वालों सिख चैनल नूं जीआं आखते हाँ। तो जिहड़ी अज दी ओपनिंग है साडी 2 बजे जिहड़ी है, जिहड़ा नवां एंट्रेंस बनाया, जिहड़ी बिल्डिंग सारी उपर ज्ञानियों के जोड़े 6 बैडरूम बनाए आ, नाल शावर रूम वगैरह बनाए आ, नाल लोबी जी सी म्यूजियम के मोहरे सारी रेडी की आ, थले सारे ऑफिस होए ने, जोड़े घर बने ने, टॉयलेट सिस्टम बनिया, तो सारा ही जोड़ा हैगा अज जोड़ा ज्ञानी जी जड़े ने, 5 जड़े ज्ञानी जी ने, उन्हें छत्रछाल के हेठ अरदास करके इतों जा के सच्चे पातशाह को आग्ञा लैके, तो उस तो बाद बाहर ओपनिंग की अरदास करके, तो सारी संगत जी वो अंदर आऊगी, अंदर आके संगत सारा जोड़ा प्रबंध का काम किया, जोड़ा सा जिम्मेवारियां लाइया सी उन्हों बड़ी चावान के नाल देखने वास्ते संगत आई है, और संगत को असी जिया आखते हैं, जिन्हें जिन्हें ने आए हाजरिया भरिया अपन परमात्मा चढ़ती कदर रखे, इस तरह तुम साडा साथ देंदा रहना, तो बाकी प्रोजैक्ट जोड़ा बहरला वो चलता रहेगा, क्योंकि प्रॉब्लम सानू टॉयलेट दियां सीगियां ये बंद सीगियां, लेकिन जिहड़ा फिर सानू अर्जेंट जिहड़ा है अंदरला सारा जिहड़ा प्रोग्राम ये खोलना पिया, जिहड़ा बिल्डिंग वर्क साडा अंदरों कंप्लीट हो चुका, जिहड़ा कि इहदे विच मिडलैंड बिल्डर एंड सहोता बिल्डर उन्होंने नौजवानों ने बहुत ही उपराला किया, चंगी तगड़ी टीम सी उन्हों की, लेकिन उन्होंने सानू लैट डाउन नहीं किया, गुरु महाराज उन्होंने कृपा करे, तंदुरुस्तियां बख्शे, बाकी प्रबंध से भी गुरु महाराज इस तरह ही गुरु के वजीरों से संगत से कृपा करे, जिन्होंने कि इन्ना हौसला दे के सानू इस प्रोजैक्ट में जोड़ा अंदर तैयार किया गया। तो हुण मैं बेनती करांगा, क्योंकि सतनाम सिंह हुणी साडे जिहड़े भी हॉल है जा सचखंड की इन्हीं सेवा करवाई सी, हॉलों की सेवा कराई है उपले हाल की, थले वाले हॉल की भी जड़ा जिथे संगत बैठी आ, खंडपाठ साहब खुले आ, होर प्रोजैक्ट भी इन्हों के जुम्मे ने, थले बेसमेंट का भी हाले इन्हों की रिसपोंसीबिलिटी आ, मैं इन्हों बेनती करा कि वह टेक ओवर कर, सारा ही गुरद्वारा जोड़ा भी नवा बन चुका, जिन्हें भी कमरे बन चुके हैं, और जी जैम भी नवी बनाई गई है, सारा जैम का समान बहर क्ड के सारा नवे का नवा पाया गया, बहुत ही काफ़ी प्रमोशन की है गुरद्वरे की, ये सारी संगत की माया के नाल, जिहड़ी कि माया गोलख दे विच आई आ, कोई भी ये किसी किस्म का लोन नहीं चक्या गया, संगत की जिनी भी माया आई आ, इस वेले गुरद्वारे उत्ते किसी किस्म का कोई डेट नहीं गा जी, गुरद्वारा बिल्कुल फाइनैंशियल पोजिशन बहुत वधिया जा रही है जी, सारा काम जिहड़ा है अपने पैसे ना, संगत के पैसे ना होया, संगत का बहुत धनवाद है जिन्हें सेवावां कीतियां, जिन्हें ने गोलक दे विच माया पा के ते धनवादी बनाया, तो वह अज प्रोजैक्ट जिहड़ा रैडी करके प्रबंधक ने संगत दे अगे असीं रख रहे हैं, गुरु महाराज कृपा करे, चढ़दी कला रखे, तो वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। सतनाम सिंह जी ने वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। And first of all, I'd like to thank everyone that we had this opportunity to do this seva, this Guru Ghar, because I was born and bred here as well. So from a young age, been playing outside, been to this Guru Ghar. So as we're old and mature now, luckily we got the seva to come and re-renovate the Gurdwara, because it did need doing over all the years. And we will talk you through and show you around the Guru Ghar. I'd like to thank everyone that did seva with us, helped us, because it's a massive united project. So a lot of people were involved. And thanks to Sikh Channels once again. And we will show you around after Ardas everything that we've done. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Tana Tana Sahib Sri Guru Granth Sahib Ji Maharaj Ji O Aap Hi Ne Kripa Kiti Tatar Pita Ji O Seva Ko Seva Bane Aayi Hukam Bhuj Parm Dapai Aap Ne Sache Paashe Gurdwara Prabandh Kano ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਉਦੋਂ ਪ੍ਰਾਲਾ ਬਖਸ਼ੇ ਕੀਤਾ ਦਰਦਾਰ ਬੇਤਾ ਜੀਓ ਸਮੂਹ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਓਟ ਅਸਰ ਲੈ ਕੇ ਆਪ ਦੇ ਪਾਵਰ ਸਥਾਨਾਂ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਦੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋਈ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ
आप ने कृपा की सचे पातशाह जीओ जितने भी महाराज जीओ कार्य आरंभे सन आपने कृपा की संपूर्ण होए ने महाराज जीओ आप दी चरणा कमलों विखे अरदास बेनती सचे पातशाह नवे गेड़ की ओपनिंग होनी है महाराज पंजा सिंघां दे सचे पातशाह जीओ आप दी छत्र छाया हेठ पंजा सिंघां दी हाजरी समूह सिखां दी हाजरी च महाराज जीओ आप दी चरणा कमलों विखे अरदास बेनती की जाती आग्या बख्श सचे पातशाह जीओ गेटां दी ओपनिंग की जाए सही प्यारे मिलो जिन्ना मिलिया आप ही का नाम चेते आवै सुख होवै नाम चेते आवै नानक नाम चढ़दी कला तेरे पणेस। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। दोहराए आ गया भई अकाल की तवे चलायो पंथ सब से कान को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ गुरु ग्रंथ जी मान्या बड़े गुरां की दे जो प्रभ को मलबोच है खोज शब्द माले राज करेगा खालसा आकी रह न कोई ख्वार हुए सब मिलेंगे वजे शरण जो वाहेगुरु नाम जहाजी है जुड़े सो तुरे पार जो सरदा कर सी बंदे गुर पार उतार नहार खंडा जाके हाथ में कलगी सोहसी सो हमारी रचया करी गुरु खलगी तार जगदीश सो हमारी रचया करी गुरु खलगी तार जगदीश बोले ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਮੋਢਿਆਂ ਦੇ ਸ਼ੋਲਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀ ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਨਸਾਈਡ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਾਡੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਈ ਆ ਇੱਕ ਬੇਸਮੈਂਟ ਰਹਿੰਦਾ ਸਾਡਾ ਹਾਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਡਰੇਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਗਈਆਂ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਓਪਨਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਬੇਸਮੈਂਟ ਵਾਲਾ ਵੀ ਸਾਰਾ ਰੈਡੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਆਊਟਸਾਈਡ ਹਾਲੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਾ ਹੀ ਕੰਮ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗੇਟ ਵੀ ਲੱਗਣੇ ਨੇ ਗ੍ਰਿਲਾਂ ਲੱਗਣੀਆਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਹਾਲੇ ਬਿਲਡਰਾਂ ਦਾ ਉਹ ਪੈਂਡਿੰਗ ਪਿਆ ਲੇਕਿਨ ਇਨਸਾਈਡ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮਿਡਲੈਂਡ ਬਿਲਡਰ ਸਹੋਤਾ ਬਿਲਡਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਕੰਪਨੀ ਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗਾ ਉਹਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਐਸਟੀਮੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਟੈਂਡਰ ਸਿਸਟਮ ਜੋ ਵੀ ਸੀਗਾ ਚਾਰ ਪੰਜ ਬਿਲਡਰਾਂ ਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਜਿੱਦਾਂ ਸੂਈ ਦੇ ਨੱਕੇ ਥਣੀ ਧਾਗਾ ਨਗਾਈ ਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਂਡਰ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰਾਈਸ ਜਿਹੜੀ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਪਈ ਸੀਗੀ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਹੋਣੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਕਰਵਾਈ ਸੀ ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਦਿਨ ਆ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਲੈਸਟਰ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕਰੀਮ ਔਰ ਲੈਸਟਰ ਦੀ ਆਈ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਜੀਆਂ ਆਖਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਉਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੀ ਓਪਨਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਬਖਸ਼ੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਰਤਾਜ ਹੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਸੱਦਾ ਪੱਤਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਥਰੂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪਾਰਸਲ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਅਕਸੈਪਟ ਕੀਤਾ
और सारे ही गुरु घर के प्रबंधक कमेटियां का भी बहुत धन्यवाद है। वो आज दिन आखिरी दिन जिहड़ा सा फिक्स 2 बजे का, जिस करके जिहड़ी कि गुरु महाराज को आग्या ले ली है कि जिहड़ा प्रोजेक्ट शुरू किया अंदरला कंप्लीट हो गया। हुण आपां सारयां ने बाहर जाना जी, उत्थे गेट के मोहरे इत्थों अंदर सैनी चल चलांगे ते उत्थे जिहड़ी आ ओपनिंग की अरदास करके आपां सारे जिन्ने भी 6 बैडरूम उत्ते बने आ जी, 3 शावर बने आ। एक टॉयलेट सिस्टम नहीं सी उत्ते हुंदा, जिले को हाल चो आउंदा सी थल्ले आउणा पैंदा सी, उत्थे एक टॉयलेट सिस्टम जिहड़ा आ उहदे जिहड़ा म्यूजियम है, म्यूजियम के मोहरे उत्थे एक टॉयलेट भी डिसेबल बड़ी काफ़ी खुली बनाई गई है, तो जिहदे विच के बाकी आ थल्ले तुसी सारे देख लैणे ने। तो जिन्ना भी प्रोजैक्ट हैगा आ ते असी उन्हां बिल्डरां ते बहुत सैटिस्फाई हाँ जिन्हां वीरां ने काम किया। वो कहिंदे हुंदे मिसाल हुंदी आ, एक बारी असी उह कंध पवाई बाहर ली कौंसल तो थैं लिया, प्यारा सिंह कलेर उन्हीं दित्ते बैठे आ जिन्हां ने सानूं थैं दित्ता सी, तां जिथों आपां हुण नवीं बिल्डिंग चक्की आ इह हाईवे दा सीगा जी, इह वी पहलां इन्हीं बाई कीता तां फिर सानूं लै के दित्ता जी। ਸਾਡੇ ਡਿਪਟੀ ਮੇਅਰ ਸਾਹਿਬ ਭਾਵਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਸਮੇਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤਾ। 29 ਕਾਰਾਂ ਦੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਗਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਗੱਡੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਟਰੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, 29 ਕਾਰਾਂ ਨੋ ਐਂਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਵਾਥਲੈਂਡ ਦੀ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੁਕਾਈ। ਸਾਡੇ ਲਈ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਾਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੇ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੌਂਸਲਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਫੋਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨਵੇਂ ਮਨਜੀਤ ਹੈ ਉਹ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਈ ਹੋਈ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆ, ਜਿੰਨਾ ਸਾਡਾ ਉਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੱਥ ਅੱਡਣਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਲਈ ਸੰਗਤ ਲਈ ਆਪਣੀਆਂ ਫੈਸਿਲਿਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਲੈਣੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਓਪਨਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਘੜੀ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤੀ ਜੀ ਟਾਈਮ, ਅਸੀਂ ਲੇਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਾਡੇ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਗਿਆਨੀ ਹੋਣਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਮੋਹਰੇ ਤੁਰਨ। ਸੇਵਾ ਕੋ ਸੇਵਾ ਬਣੇ ਆਈ ਹੁਕਮਾ ਬੂਝੇ ਪਰਮਤ ਭਾਈ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ। ਆਪ ਦੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਮਹਾਰੇ ਆਪ ਦੀ ਸਤਿ ਉੱਦਮ ਸਤਿਕਾਰ ਸਮੂਹ ਸਿੱਖ ਸੰਘ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਆਪ ਦੀ ਮਹਿਲਾਂ ਦੀ ਸੱਚੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ। ਆਪ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਦਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀਓ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ। ਅੱਜ ਨਵੇਂ ਗੇਟਾਂ ਦੀ ਓਪਨਿੰਗ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾ ਕਮਲਾ ਵਿਖੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ। ਆਪ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਬਿਲਡ ਭਰਾਵਾਂ ਤੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦਿਆਂ ਅਤੇ ਬਿਆਨਤ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਆਪਦੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਤੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ। ਆਪ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬਿਆਨਤ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਮਾਫ਼ ਕਰਨੀਆਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ। ਬੇਨਤ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਹਾਰੇ ਆਪ ਦੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟਾਵਾਂ ਭੇਟਾ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਕਾਰਜ ਨੇਪਰੇ ਚੜੇ ਨੇ। ਧਾਰਮ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕਾਰਜ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਜੀਓ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੋ ਕੇ ਸਹੇਲੀ ਕਰਾਉਣੇ, ਕਾਰਜ ਸਫਲਤਾ ਬਖਸ਼ੀ ਕਰਨੀ। ਜਿਤਣੀਆਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਸਰਵਾਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਮਿਟਾਵਾਂ ਦਰਮਿਆਨ ਜ਼ੋਰ ਕਰਨੀਆਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ। ਆਪ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ 'ਤੇ ਆਪਣਾ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਕਾਰ ਸੇਵਾਵਾਂ ਆਪ ਕਰਾਉਣੀਆਂ, ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ੋ ਮਹਾਰਾਜ ਗੇਟਾਂ ਦੀ ਓਪਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮਿਲੋ ਜਿੰਨਾ ਮਿਲਿਆ, ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚੇਤੇ ਆਵੇ, ਸੁੱਖ ਹੋਵੇ ਨਾਮ ਚੇਤੇ ਆਵੇ, ਨਾਨਕ ਨਾ ਚੜ੍ਹਦੇ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਪਾਣੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪਾਸਲਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਅੱਜ ਓਪਨਿੰਗ ਹੋਈ ਆ, ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਸੱਦੇ ਪੱਤ 'ਤੇ ਆਏ ਆ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਅੱਜ ਦੀਵਾਲੀ ਦੀ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਜਗਤ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦੀ। ਅਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਵਿੱਚ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦੇ
संघ के सहयोग के नाल सारा कुछ कंप्लीट होया तो अज सूँ बहुत खुशी हुई है कि सारे वीर भरा इतने आए हैं तो वाहगुरु जी का खालसा तो वाहगुरु जी की फतेह। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। अज जिदा सुरजीत सिंह उन्होंने दसिया सानू सारी लिस्टर की साध संगत को बड़े माण नाल ये असी कह सकते हैं कि अज इस प्रोजेक्ट की जेदी के शुरुआत इस प्रबंधक कमेटी ने शुरू की सी उहदा अज बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। थोड़ा जिहा काम रहिंदा आ पर सब तो वड्डी गल ए कि ए प्रोजेक्ट ऑन टाइम बजट दे विच कोई किसी बैंक तो कर्जा नहीं लिया तो बिल्कुल जिहड़ी गोलक की सेवा की गई आ उहदे उत्तों यह प्रोजेक्ट कंप्लीट होया। किसी नूं संगत दे विच दीवान दे विच अपील नहीं की किसी दे घर जाके फंड इकट्ठा नहीं किया। इस चीज़ की मैं एक फॉर्मर डिप्टी सिटी होने के नाते मैं प्रबंधक कमेटी नूं लख लख बधाई दिना तो सारी साध संगत इस चीज़ की बधाई की पात्र वा। तो मैं अज फिर सारे लिस्टर की समुची सिद्ध संगत नूं लख लख बधाई दिना कि यह गुरु घर आने वाले साल तक चढ़ती कला में रहे। तो मैं फिर भी कौंसल वालों जो भी कुछ हो सकिया मैं अपने किसी भी रोल दे विच मैं इस गुरु घर ते साध संगत जी पूरी सिख कम्यूनिटी की जो भी सेवा हुई जिवें पहला कीती आ करदा रहूँगा। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। जगजीत सिंह सहोता लैसटर के बच्चे असं रहने असी सारे मिल के जिन्हें भी इतने गुरद्वरे उन्होंने काफ़ी काम किया है और जोड़ा हूँ इस वेले इन्होंने खासकर हूँ प्रबंधक कमेटी ने जिन्ना भी काम किया है वो तो सतगुरु का ओट आसरा लैके जिदा सतगुरु जी का भी हुक्म है कि जे सतगुरु जी सानू अलाउ करते किता लोड़िए कम सो हर पे आखिए असी उस दे हिसाब नाल काम कर रहे हैं और ये मंजलां जिहड़ियां हैगियां साडे सिख इंस्टीट्यूशन जिन्हें भी हैगे आ उन्हां लई बहुत जिदा अगे बड़े बड़े चैलेंजेस है और उन्हां चैलेंजेस दे उत्ते असी जिहड़ी साडी यंग जनरेशन है उन्हां नूं असी सिक्खी वल किदां लाउणा गुरबाणी वल किदां लाउणा सही इतिहास वल लाउणा और जो भी साडे जिहड़ी पर मौजूदा प्रबंधक कमेटी इन्हां ने जिन्ना भी काम किया हैगा वो सारे वधाई दे पात्र हन। दास अंत विच सारयां नूं जिदां वधाइयां दिंदा होया गुरफतेह बुलाउंदा है वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी फतेह। दस गुरविंदर सिंह समरा दस कमेटी ते गुरु घर की संगत को लख लख बधाई दिंदा। जिहड़ा बिल्डर ने काम किया वह भी बधाई दे पात्र आ जिहड़ा काम का स्टैंडर्ड आ जो देखा ये फस्ट क्लास स्टैंडर्ड आ बहुत हाई क्लास ने फिनिश किया जिदा बजट के बच्चे तो टाइम के बच्चे सो दस फतेह बुला सारे बधाई दिता। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सत श्री अकाल जी। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। मैं राणी माहल बोलती हाँ एंड मैंने बहुत खुशी हुई इतने अज जो ऑस्पिशियस दिन हैगा आ कि गुरद्वारा जी नवे गेट्स वगैरह हुए हैं तो बंदी छोड़ दिया सारे बधाइया तो लख लख बधाइया सारी कमेटी को जिन्होंने यह अज दिन स्पैशली लिया। हाँ जी थैंक यू। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। मैं शमशेर सिंह बैंस गुरु अमरदास गुरुद्वारा मुख सेवादार अज इत्थे प्रबंधक ने सानू सद्या सी कि जो भी इन्होंने काम किया वो देख के दिल बहुत खुश होया कि एक एक चीज़ भी बहुत बढ़िया तरीके इन्होंने बनाई आ। परमात्मा इन्हों फिर बहुत शक्ति देवे गांह वास्ते भी ये सारा जो प्रबंध आ इसे सोहने ढंग नाल जिदा हुण कीता इस तरह करी जाण क्योंकि सारी साध संगत इन्हां दे नाल आ। इस करके जो भी नहीं देखो पैसे भी या किसी तो मंगे नहीं ये बड़ी खुशी की गल है कि अपनी गोल चो ही नहीं सारा खर्चा किया और एक एक पैनी लगती है भी वो वर्थ आ। तो परमात्मा इन्हों शक्ति देवे गांह वास्ते भी इस तरह साध संगत नाल रल के सारा काम इस तरह निपटे जान। परमात्मा इस तरह खुशियां भरिया दिन फिर मुड़ के आवे। तो अज दिवाली ते बंदी छोड़ दिखदियाँ सारी साध संगत को बहुत बहुत बधाई होवे। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਾਸ ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੰਘਾ ਸਿਟੀ ਕੌਂਸਲਰ
दस सब तो पहला तो गुरुद्वारा की मैनेजमेंट कमेटी नूं ते इत्थों दी संगतां नूं बहुत बहुत बधाई पेश करदा हाँ कि जिद्दां गुरुद्वारा साहब की बिल्डिंग की इन्हां अंदरों किसी सूझबान डिजाइनर ने एक रूपरेखा चेंज करती है जिहदे नाल कि संगत नूं हर फैसिलिटी हर तरह की सहूलतां ते हर तरह का जिहड़ा देखण नूं सोहणा लगता सी वह गुरुद्वारे की रूपरेखा चेंज करती है ते संगत यही कुछ चाहती हुंदी आ हर तरह के सुख ते साधन होण संगतां मेरा ख्याल है कि हर जिहड़ा भी गुरु घर जा के देखूगा वह जरूर संगत की ते मैनेजमेंट कमेटी की हमेशा ही उन्होंने बधाई दें हाँ दास भी अखीर में यही फतेह बुला है वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह जी दास पहलों आई हुई सारिया संगतान बहुत बहुत धन्यवाद करता हाँ जिहड़ा कि तुसी अपने छोटे जे थोड़े जे सदे पत्र ते एक दो दिन दे शोर्ट टाइम दे विच विच तुसी सारे आए हैं असी सारिया ने तुसी सारे ने कहा जी कमेटी ने आ किता आ असी सिफतां कर लईआं सारे दी कमेटी ने कुछ नहीं किया जो कुछ किया हैगा आ संगत ने किया संगत इन्नी माया ना दिंदी ते इह काम किसे सिरे नहीं चढ़ना सीगा उस तो बाद धन्नवादी हाँ मैं रवि पनेसर दा जिन्हां ने यह डिज़ाइन किया सारा सोता बिल्डर्स जिन्हां ने बहुत ही तन मन ते धन दे नाल इन्हां ने अपना कोई पैसे की परवाह नहीं इन्होंने की सानूं थोड़ा आ जां बहुता लगता जिते जिहड़े काम जरूरी से इन्होंने आप किए हाँ जी मिडलैंड कंस्ट्रक्शन जिहड़ी आ इन्हां दोनों कंपनियां रल के जिहड़ा काम किया आ ये होर कोई नहीं कर सकता इदां दा काम जो कुछ भी किया उहदे लई वधाई दे पात्र सब तो पहलो इह आ धन्नवादी हाँ असीं लैस्टर सिटी कौंसल दे जिन्हां ने सानूं बड़ा साथ दिता प्लानिंग डिपार्टमेंट का सारे का उन्होंने असं बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जी बाकी थानू फिर तो एक बार दिलों जी आया कहने हाँ जी इदा ही हमेशा साढ़े नाल जुड़े रहो आप रल मिल के सारे ये जो काम है गुरु घर के काम जोड़े रल मिल के सारे जने करिए दास रजेंद्र सिंह चिट्टी श्रोमणी अकाली दल अमृतसर अज गुरद्वारा नाइन होली वोन्स की प्रबंधक कमेटी तो इतों दंगत ने जो पिछले समय में गुरद्वारा साहब की कार सेवा आरंभी सी उसकी अंदरली जो कार सेवा आ वो सारी संपूर्ण हुई है तो पंजा सिंघा ने अरदास करके इस ओपनिंग किया तो सानू सारे देखने का मौका दिता है मैं इतों की प्रबंधक कमेटी तो इतों की संगत का बहुत बहुत धन्यवादी हाँ असी इन्होंने बहुत बहुत बधाई पेश करते हाँ संगत जी जिनी सियाणप नाल इन्होंने इस बिल्डिंग नूं इस कार सेवा नूं नेपरे चाड़िया सब तो वड्डी गल है कि किसी तो अपील करके नहीं सेवा मंगी गई किसी तो घर डोर करके सेवा नहीं मंगी गई सारी जो गोलक विच संगत माया पाउंदी है उहदे नाल इन्हां ने सारा काम नेपरे चाड़िया एक यह पूरे इंग्लैंड मिसाल है इन्हां दी सो ये बधाई दे पात्र हन वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह दास जगविंदर सिंह लैस्टर तो मैं 1985 तो इस गुरु घर के सतगुरु जी पातशाह जी दर्शन कर आना तो बहुत वड्डा हिस्सा जो है सेवा का साढ़े सरदार साहब बसरा साहब के हिस्से आया तो इन्होंने अपनी तनदेही दे नाल पूरी सेवा की है अज जिस कार्य वास्ते सारे इकट्ठे होए हैं बाकी सारिया संगतां ने सब कुछ दस दिता मैं एक टॉपिक नूं टच करांगा कि जिस तरीके दे नाल मैनेजमेंट ऑफ द फंड्स इन्होंने की है यह इंग्लैंड के सारे गुरु घर वास्ते एक स्कूल की न्याई है असी अपने द्वैत दुबधा छड़ के संगत के पैसे नूं जे वरतना सीखना होवे तो सदा अजमेर सिंह बसरा तो उन्हां दी टीम तो आ के सीखी इहदे विच घाट कोई नहीं क्योंकि जिहड़े तरीके नाल पैसा इन्हां ने वरत्या संगत का उस तरीके नाल सारे गुरु घरां च जे अपना वरतने शुरू कर दिए तो सारी बुलंदियां ते जाएगी असी अपने घरां दे विच भी बड़े चाह नाल पैसे खर्चदे हां पर अज इत्थे आ के पता लगा कि संगत की गोलक की एक एक पैनी इन्हां ने सुचजे ढंग नाल खर्च की आ ते सब तो वड्डी गल है
कि गुरु घर नूं किसे बैंक का करजा ही नहीं बन दिता ते साडियां आउण वालियां नसलां ये ना कदे महसूस करनगियां कि सानू किस्त लानी पैनी आ साडे वड्डे किस्त छड गए ये सब तो वड्डी गल है ते मैं बेनती करांगा गुरु सारे गुरु घरां नूं आपां बड़े पैसे कमा लैने आपां बहुत दूर तक चल रहे हैं जदों गुरु घर ते खर्च करन दी लोड़ है असीं बैंकां अगे झोली ना अड्डिया करिए असीं संगत दे गुरु साहब अगे अड्डिया करिए इन्नियां बेनतियां करदा एक वारी फिर मैं बेनती करदा कि सारे इंग्लैंड दे गुरु घरां ने अजमेर सिंह बसरा उन्हां दी टीम तो सानू सीखना चाहिए कि संगत दे पैसे नूं यूटिलाइज किदां करना है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। दास भजन सिंह ढाडी फाउंडेशन का प्रधान आप जी का सेवादार ते मैं इस मैनेजमेंट कमेटी का बहुत बहुत धन्यवाद करदा जिन्हां ने बहुत सुलझे हुए साढ़े वीर हैं बहुत लंबे टाइम तो जब तो 68 तो लैके भाजी जमेर सिंह हुणी इस प्रबंध के नाल जुड़े से इन्हां ने मुड़ तो बहुत सोहना गुरु नानक गुरद्वारा उत्थे अपने पहलियां तो ला के इन्होंने बड़ी सेवा की है इत्थे भी बहुत सुलझे जिहड़ा इन्होंने काम किया जिदा वीर सारिया ने सुझा दिते है कोई करजा नहीं चक्या संगत का पैसा कोई फजूल खर्च नहीं होन दिता कोई करजा नहीं चढ़न दिता नहीं कमेटियां दे विच एक दूए नूं कहा जांदा लो जी करजा छड के परे हो गए नहीं इन्होंने बहुत अपने घर अंगर पैसा कला कला बड़ी सूझ अपनी सोच दे नाल इन्होंने वरत्या है बहुत सोहने कमरे बनाए हैं थले भी उत्ते भी सारे हाल जिन्हें भी हैं बहुत सोहने इन्होंने बनाए हैं इन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद करदा। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। मेरा नाम डॉक्टर सुजान सिंह है मैनू इत्थे लैस्टर चाहे 31 साल हो गए ने ते इत्थे साडी बीजी आया करदे सीगे आके बैठ के कीर्तन सुनदे सी ते बड़ा आनंद आंदा सीगा। पहली गल ते अजमेर सिंह बसरा जी ने जो कुछ किया ते कमेटी मैंबर्स ने जो किया हैगा इट्स ब्यूटीफुल बहुत सोहना किया हैगा ते वह प्रशंसा लायक हैगा इट्स वेरी नाइस थैंक यू वेरी मच। मैनू हाले भी याद हैगा कि मेरे को स्टूडेंट्स आते होंगे सी कैम्ब्रिज तो वो सिक्खी के बारे मेरे को सीखना चाहते थे उन्होंने मैं इत्थे लैके आता सीगा ते म्यूजियम दिखाता सीगा ताकि उन्होंने हिस्ट्री का पता लगे सिखा दा एंड दे हर बारी जदों भी उन्होंने लैके आता सीगा दे वर ऑलवेज वेरी इंप्रैसड। कोविड तो बाद आना उन्होंने बंद हो गए ने बट जो कुछ भी हैगा जिस तरह भी हैगा बहुत चंगा हुण इन्हां वास्ते साडी अरदास यही हैगी है कि इस तो भी अगे वध वध के अगे ही जाना है पिछे नहीं आना है। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी फतेह। जी सानू गुरु घर दे विच सेवा करन दा मौका मिलिया असी अपने दिलों मनो तनो पूरी जिन्ना भी हो सके अपने जिदा बंदा घर काम करदा इदा असी गुरु घर दे विच सेवा की उन्हें बद चढ़ के ही किया जो भी होया बाबे की कृपा दे नाल ही होया है इन्हों के गुरु घर के नाल ही आ एक साढ़े लक्की भाजी होनी आ ये अपने नाल सत श्री अकाल सारी समूह संगत नूं सारिआं नूं पहला धन्नवाद आ समूह संगत का तो कमेटी का जिन्हें सानूं सेवा का मौका दिता तो नाल ये आ कि कम तो असीं हरेक थां करीदा पर इन्होंने सानूं इदां कम करवाया आ साडे कोलों कि जिदा असीं घर दे मैंबर होंने आ किसी चीज़ की कोई कमी नहीं आन दी रल मिल के सारे चले आ बहुत वधिया आ कुछ सानूं पता है कुछ साढ़े हले कम पेंडिंग आ जिहड़े असीं करने आ असीं उह वी निपड़े चढ़ांगे ते सारी समूह संगत नूं दिवाली दीआं वी लख लख वधाईआं नाल ही। मैं अजमेर सिंह बखरा मुख सेवादार जिहड़ियां साडियां सभावां ड्यूटियां लाईआं सी 2017 दे विच उन्हां नूं असीं जिहड़ा इनडोर जिहड़ा उह कंप्लीट कर लिया जिहदे विच कि तुसीं संगत ने बहुत ही सहयोग दित्ता साडा और गुरु महाराज इस तरह ही आने वाले समय के प्यार बख्शे पर जोड़ा सा हाले प्रोजेक्ट बाकी रहा हाले बेसमेंट रही है तो वह जल्द आ ओपन हो गई उदू बाद असं बेसमेंट की तैयारी शुरू कर देनी है आउटसाइड जोड़ा काम है ग्रिलों वगैरह लगनिया गेट लगने गुमट लगने ने हाले वो सारे रेंदे ने उपर जे गुमट के जोड़े लग चुके हैं बिल्डिंग के उत्ते तो सोता बिल्डर तो मिडलैंड जोड़े ने कंस्ट्रक्शन वर्क वाले इन्होंने नौजवानों ने बहुत तकड़ी फोर्स है इन्होंने को
इन्हें बहुत ही वधिया काम किया, इन्नी कमेटी खुश रही है, इन्ने सैटिस्फाई रहे हैं। तो कई बार ये मिसाल होंगी अगर असी कंध पवाई सी तो बिल्डर बिचे कंध छड़ के दौड़ गया, ये ना तो बिल्डर भजे तो ना साढ़े उन्हें पैसा मुक्न दिता। तो गुरु महाराज की इन्नी कीमत हुई है, जिदा परिवार मगर बच्चों मगर काम ही नहीं किया, ये साढ़े बच्चों के बराबर ही है। तो असी कभी भी इन्हों का जोड़ा है लेखा दे नहीं सकते, लेकिन इन्हें घर नालों भी वाधू किया भी गुरु घर आ बहुत वधिया चीज़ा लाइया। अज इस वेले असी देखा सी जो बीम वगैरह पे ने असी हैरान रह गए भी इन्हों की कॉस्ट कि कवर होगी, पर गुरु महाराज इन्हें दयाल है और कृपा गुरु महाराज ने बहुत की है। और टीम इन्ना हार्डवर्क है छेती नहीं काम नबेड़िया, सानू इनडोर का फिक्र सगा क्योंकि जोड़ा सिस्टम टॉयलेट सिस्टम जोड़ा सारा बंद हो गया सी, ते थले बेसमेंट जाना पैंदा सगा, ते जोड़ा कि जिले तैयारी हो गई उस वेले असी सोमवार पूछा कि कहिंदे असी दे देवांगे तुहानू फ्राइडे तो पहला पहला। ये गुरु महाराज की पार कृपा हुई है, थैंक यू वेरी मच जी, तुहाडा दोनों कंपनियां का सारे लक्की जी, तुहाडा भी सोता जी, ते जिन्हां ने कि तुसीं इन्ना प्रोजैक्ट नूं करके जिहड़ा रहिंदा काम है और सानू फिक्र नहीं कोई भी, वो तुहानू फिक्र आ, तुहाडा भी गुरुद्वारा आ। हाँ जी, बाकी आई संगत जिन्हें भी बुलारे सारे बोले ने इन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद आ। तो जी हाँ, तुहानू आखदे आ तुसीं साडा बहुत साथ दिता, थान तुसीं सानू थल्लों चक के उपर लिया, पर गुरु महाराज ने बहुत साढ़े कृपा की आ, तुसीं जिहड़ी साडियां ड्यूटियां लाइया सी साढ़े सिर ते भार रख्या सी, अज साडा अद्धा भार जिहड़ा हौला हो गया, जिहड़ा रहिंदा वह भी कपल ऑफ वीक दे विच सारा काम जिहड़ा प्रोजैक्ट जिहड़ा तैयार हो जूगा, उदों बाद आने वाले समय के जिहड़े भी प्रबंध आए जिहड़ा भी होया वह प्रोजैक्ट जिहड़े नवें बनणगे, हालांकि प्रोजैक्ट साढ़े बहुत रहिंदे आ जे करने होण तां, असीं बाथ लैण लई आ उहदे प्रोजैक्ट साढ़े बथेरे पए आ। हाँ जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद आ सारिआं जिन्हें भी बुलारे बोले आ, और सिटी काउंसिल का बहुत धन्यवाद आ, मीडिया का कोयनूर रेडियो का सिख चैनल का जेडे दूरदर्शन शिंदरपाल जी उन्होंने जोड़ा कि बहुत ही शॉर्ट नोटिस के बोचे उन्होंने भी संगत में भी सारी शॉर्ट नोटिस आई है, कल ही फोन किए हाले सारे, तो राणी जी का बहुत धन्यवाद है इन्होंने भी फोन किया, इन्होंने हाजरियां भरिया। मैं हूँ साढ़े मेजर सिंह जी राय जड़े ने क्योंकि यह मेरे असिस्टेंट का काम करते रहा, मैं बीमार रहा, तो दो चार बल ये भी जरूर कह, तो बहुत धन्यवाद है जी, वाहगुरू जी का खालसा वाहगुरू जी की फतह। मैं मेजर सिंह राय इस गुरु घर के नाल पहला तो बहुत देर तो जुड़िया हुआ हाँ, और साडे मुख सेवादार प्रधान सरदार अजमेर सिंह बसरा जी सिर्फ गुरु घर नाल नहीं कि साडे परिवार नाल भी पहला तो जुड़े हुए हैं। मैं इन्हां सारिआं वीरां दा सहोता बिल्डिंग अते दूसरे वीर इन्हां दा बहुत धन्यवाद करदा हाँ, अते सारे प्रबंधक जिस सारी टीम ने रल के इस सारा कुछ प्रोजेक्ट नू पूरा किया, मैं आज बहुत बहुत खुश हाँ, दिलों कहना कि मैं बहुत खुशी आ। ये गुरु घर लैस्टर का सब तो पहला गुरु घर है, इत्थे साड़िया बहुत बहुत ही यादगिरा हैं, तो मैं सारी गुरु घर नाल जुड़ी हुई संगत का ते प्रबंधकों का सारे का बहुत बहुत धन्यवाद करदा, अज मेरा मन बहुत बहुत खुश है। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਮੈਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਿੰਘ, ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਦ ਦਾ ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜਦ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ, ਤਕਰੀਬਨ 60 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਦ ਦੇ ਲੈਸਟਰ 'ਚ ਮੂਵ ਹੋਏ ਆ, ਬਜ਼ਰਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਰਹੇ ਆ, ਹੈਗੇ ਆ ਹੁਣ ਵੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਣ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਠੀਕ ਆ, ਸੰਗਤ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਆ ਉਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਉਸ ਦਸਵੰਧ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਰਤਣਾ ਆ। ਇਹ ਇੰਨੇ ਵਧਾਈ ਦੇ ਪਾਤਰ ਆ, ਤਕਰੀਬਨ ਹੋਰ ਵੀ ਲੈਸਟਰ 'ਚ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਰਜ਼ੇ ਲਏ ਹੋਏ ਆ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ, ਪਰ ਇਹਨੀ ਸਿਰਫ ਗੋਲਕ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਕੋਈ ਦਸਵੰਧ, ਉਸ ਦਸਵੰਧ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਰਤ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਾਰੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਆ। ਸਾਰੀ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦੀ ਪਾਤਰ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਸੰਗਤ 'ਤੇ ਕੋਈ ਕਰਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਚਾੜਿਆ, ਗੁਰੂ ਘਰ 'ਤੇ ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ, ਸੰਗਤ ਦੇ ਦਸਵੰਧ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ
कंप्लीट किया। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतह। सब तो पहला असी महाराज जी का धन्यवाद करिए जिन्होंने गुरु घर की कमेटी ते नाले लिस्ट जी साध संगत हैगी है उन्होंने बड़ी कृपा की है कि जिहड़ा काम शुरू किया सीगा बड़े सुचजे ढंग नाल कंप्लीट होया है। तो ये एक होर बहुत जरूरी गल दसनी पैंदी है कि गुरु घर दे विच आपां धार्मिक प्रोग्राम बड़े सैलीब्रेट करीदे बड़े मनाईदे आ ते बड़ा ध्यान रखीदा पर गुरु नानक गुरुद्वारे दी जद दी नींह रख होई है साडे वीर साडे सर अंकल जी कहांगे जमेर सिंह बसरा ते नाले दे नाल होर जिहड़े साथी सी सरदार सुरगवासी गुरबख्श सिंह राय उन्होंने रल मिल के होर जिन्नियां सारी संगतां सीगियां एक कोशिश जरूर कीती कि इस जगह दे राहीं नाले धार्मिक जिहड़ी नॉलेज हैगी है वह स्पोर्ट्स की जी नॉलेज हैगी है वह जी पंजाबी सिक्ख्या हैगी है वह भी चीज़ तो बजुर्गों भी सर्विसिज प्रोवाइड करते रहे हैं नाले इतने म्यूजियम बनाया गया। सो वो करके गुरु नानक गुरद्वारा लैसटर सारिया फैसिलिटीज़ जी इतने के यंगस्टर्स की लड़ हैगी है जिस नौजवानों लड़ हैगी है जी इतने के बजुर्गों ने लड़ हैगी है वह फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कीतियाँ इन्होंने लंबी सोच रख के जी अगले 25 साल की तकरीबन गुरुद्वारे की कम्यूनिटी लड़ हैगी है लैसटर संगत लैसटर शायद के संगत नाले मिडलैंड संगत की लड़ हैगी है सारिया संगत इन्होंने फैसिलिटीज प्रोवाइड की। सो हूँ तकरीबन हरेक शहर होर गुरु घर भी बहुत बनते हैं पर इतने गुरु घर की कमेटी ने रल के गुरु घर की संगत ने रल के कम्यूनिटी ने रल के बड़े तकड़े काम किए। सो वो करके एक बार फिर अखीर सारी कमेटी तो लैसटर की संगत न बहुत बहुत वधाइया जिहड़ा गुरु घर की वापस अगले 25-30 साल एन सफाई करके सफाई के नाल बड़े सोहने ढंग तरीके फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी है जी संगत फायदा लै सकनगियां। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। हाँ जी इस वेले साडे नाल जुड़िया ने कुछ बीबियां तो उन्होंने नाल भी असं गलबात करते हैं क्योंकि बहुत सारे वीर ने भरावान ने अपने अपने विचार दिते आ तो उन्होंने लेडीज़ को बोलने का घट मौका दिता गया तो हुण मेरे नाल इस वेले खड़े ने भैन जी जगदीश कौर जी आ उन्होंने तो पुछदे आ उन्होंने विचार की ने कि महसूस करते हैं भैन जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। जी जो तुसी अपने पर दसो कदों कि गुरुद्वारे इत्थे आउने आ ते की सेवा करदे आ ते अज किदां महसूस करदे आ। असी जिथे 40 साल तो इसे गुरु घर दे नाल जुड़े हाँ सो असी एवरीडे आउंदे आ इत्थे सेवा करदे आ जिन्नी भी हो सके। अज असी इदां महसूस करदे आ नवीं बिल्डिंग बनी देख के जिद्दां पे बहुत ज़्यादा सोहना काम किया बिल्डरां ने बहुत वधिया लग रहा है अज जो भी असी देख रहे हैं एकदम बड़ा सरप्राइज लग रहा है। जिहड़ियां होर यूके यूरोप दे विच साडियां बीबियां भैणां ये प्रोग्राम देखदियां ने तुसीं उन्हां नूं की कहना चाहुंदे अपने वल्लों? असीं यही कहिंदे जी हर वक्त गुरु घर नाल जुड़ो गुरु घर आ के सिमरन करो सेवा करो सो गुरु घर दीआं खुशियां लो गुरु घर आ के आखिर विच दिवाली दीआं साभ संगत नूं बहुत बहुत वधाइयां बंदी दे तौर दीआं बहुत बहुत सभ जगत नूं वधाई होवे। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। मेरा नाम करपाल कौर है मैं इस घर घर ज्यादा बनिया उदों की आनी हाँ जिनी सेवा होंगी सेवा करी दी सिमरन करीदा है तो बाकी ये भैन सारिया है कि आके सारिया गुरु घर सेवा कर नाम जपन तो बच्चों ना लैके आन हो दिवाली दियाँ तो बंदी छोड़ दिवस दियाँ बहुत बहुत सारे बधाइया। मेरा नाम जसिंदर कौर है जी असी गुरु घर इतने बहुत चिर तो 40 साल तो इतने आ रहे हैं तो बहुत वधिया अज काम देख के जो भी गुरुद्वारे की बिल्डिंग देख के बहुत ही वधिया लगे मन बड़ा खुश होया जिन्ना भी बिल्डर ने काम किया बहुत सोहना होया इस टाइम बहुत गुरुद्वारा बहुत सोहना लग रहा प्रबंधक कमेटी ने बहुत उपराला किया इस गुरुद्वारे को अगे लैन लिये बहुत अज मन बहुत खुश होया भी अज साडा गुरुद्वारा अज बहुत सोहना लग रहा जिन्ने भी कमरे बने हैं जो भी किया काम बहुत वधिया है तो बाकी साध संगत को दिवाली दी तो बंदी छोड़ दस दियाँ बहुत बहुत मुबारक हैं। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। मेरा नाम सुखविंदर कौर वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। मैं सारे संगतों और कमेटी मैंबर साहब न लख लख बधाइया हो गुरु गुरद्वारा साहब की बिल्डिंग बहुत सोहनी बनी आ ते बहुत वधिया लग्या सारिया नू ते बस होर सारिया नू
ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਤੇ ਦੀਵਾਲੀ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਾਸ ਇਸ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਤੋਂ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਸੀ ਐੱਸ ਸੀ ਏ ਲੈਵਲ ਕੀਤੇ ਹਨ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਬਣਾਇਆ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੇ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸਕੂਲ ਚੱਲਦਾ ਸੀ, ਹੈ ਮੈਂ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਮੁੜ ਕੇ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਘਰ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਪੰਥਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਪੰਥਕ ਸੇਵਾਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ ਅਤੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਬਸਰਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆ। ਅਤੇ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਾਹਰੋਂ, ਅਸੀਂ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇਖੀ ਆ, ਜਗ੍ਹਾ ਬੜੀ ਛੋਟੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ 89 ਦੇ ਵਿੱਚ 1999 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਏ, ਜਦਕਿ ਪਹਿਲਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਜੋ ਸੀ ਉਹ ਨਿਊ ਵਾਕ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹ ਹੁਣ ਐਨ ਟਾਊਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਸੋ 89 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਾਬਲੇ ਤਾਰੀਫ ਹੈ, ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਾਹਰੋਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਕੱਲੀ ਇਕੱਲੀ ਚੀਜ਼ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਦਿਖਾਈਏ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਚੈਨਲ ਦਾ ਜਾਂ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਇਹ ਰੋਲ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸੰਗਤਾਂ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਲੈਸਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀਗਾ 1967-68 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਹੁਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 56-57 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕਾਮਯਾਬੀ ਕੀਤੀ ਆ। ਅਤੇ ਆਓ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਇਸ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਦ ਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰਾਇਆ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਓ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸੋ ਫਾਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਸ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਵਿਡ ਦਾ ਸਮਾਂ ਵੀ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਟੈਪ ਬਾਏ ਸਟੈਪ ਦੱਸੀ ਜਾਓ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡੀਟੇਲਸ ਆ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਓ। ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਣਾ ਦਰਬਾਰ ਵੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਵਿਆਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵਰਤ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਚਿੱਤਰ ਇੱਥੇ ਲਾਏ ਨੇ, ਬੜੀ ਹਿਸਟਰੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੋਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ? ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰ 'ਤੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸੱਚਖੰਡ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਡਾਊਨਸਟੇਅਰਸ ਮੇਨ ਹੋਲ ਆ ਉੱਧਰੋਂ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਤੀਜੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੀਗੀ, ਇਹ ਹੋਲ ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣਾ ਸੀਗਾ, ਡੇਟਡ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਵੀ ਆ, ਦੀਵਾਨ ਹੋਲ ਵੀ ਆ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿੱਦਾਂ ਧਾਰਮਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਲਉਂਗੇ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਰੀ ਕੋਰਟਸ ਦੀ ਬਣਾਈ ਆ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਉਣੀ ਆ, ਜਦੋਂ ਥੱਲੇ ਸੇਵਾ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਾਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਆਪੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਮਿਹਰ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਾਂ ਆਪੇ ਬਣਾਈ ਆ, ਕੋਈ ਆਈਡੀਆ ਸੀਗਾ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਕਦੇ ਬਣਾਏ ਨਹੀਂ, ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਸੇਵਾ ਲਈ ਆ। ਤਾਂ ਕੋਰਟਸ ਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਆ, ਗੋਲਕ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟੈਕਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਤਾਂ ਲਾਈਟਿੰਗ ਪੂਰੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਨੂੰ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬੈਠੀਏ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਵੱਲ ਦੇਖਣ, ਕਿ ਧਿਆਨ ਉਲਟਾ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਵੱਲ ਰਹੇ। ਸੋ ਇਹ ਸੇਵਾ ਤੀਜੀ ਸੇਵਾ ਸਾਡੀ ਸੀਗੀ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਦੇਖੋਗੇ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਟੈਪ ਗਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਤਾਂ ਚੌਰ ਸਾਹਿਬ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਖਾਸ ਬਣਾਇਆ, ਇਹ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪੇ ਹੀ ਆਈਡੀਆ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਸੋ ਆਹ ਦੇਖੋ ਸਟੈਪ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਇੱਥੇ ਚੌਰ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤਾਂ ਗਿਆਨੀਆਂ ਲਈ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸਹੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਫਿਰ ਤਾਂ ਉੱਤੇ ਸਟੇਜ ਵੀ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਸੀ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੋਰਟਸ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੀ ਨਵੀਂ ਬਣਾਈ ਹੈ।
बाकी आपां इत्थे सारा रीपेंट कीता सीगा, वायरिंग कीतियां, लाइटिंग जिहड़ी सारी कीती आ, तां पिक्चरां दी वी सारी आपां मुड़ के शिंगारे सीगे। तां जिहड़े इत्थे म्यूजियम दे बाकी मॉडल हैगे ओह वी सारियां सफाईयां कीतियां, पेंट होया। सो महाराज की कृपा दे नाल काफ़ी काम जिदा तुसीं देख सकते दीवान हॉल काफ़ी मन मॉडर्न लगता। हाँ जी वाहेगुरू जी, हुण आपां जिन्ने वी ते इतिहासिक इत्थे मॉडल जिहड़े पाए आ, पुराने जिहड़े सिक्के आ, वह तो बाकी जिन्नी भी साडी सिख इतिहास दीआं फोटोआं तस्वीरां वह दिखा लूँगे, तो जिहड़े प्यार पुराने इतिहासिक शस्त्र भी। सो महाराज की कृपा के नाल आपां चंगे साढ़े पागा कि साढ़े इस गुरु घर कि जिन्हें भी पुराने हिस्टरी साड़ी सिख इतिहास की आ कि इत हैगी कि अगली पीढ़ी दिखालू। सो ये भी गुरु नानक गुरद्वारा लैसटर साडा ये कहते भागाले हाँ कि साढ़े को म्यूजियम इतने हैगा जी। हाँ जी वाहेगुरू जी, ये जिदा साढ़े सिख इतिहास दुनिया के स्टंप कि दुनिया के किदा सिखा का राज नाम चलता सी। हर अंक सुमानी जा प्रभ पाणी, हर अंक सुमानी जा प्रभ पाणी, सा सुहागण नारे सा सुहागण नारे, नव कर थाप महल कर ऊंचो, नव कर थाप महल कर ऊंचो, निज कर वास मुरारे निज कर वास मुरारे, प्रो बोले प्रो बोले प्रो बोले, ओके लबाणिया ओके लबाणिया ओके लबाणिया ओके लबाणिया, साधन सब रस चोले साधन। हाँ जी वाहेगुरु जी, ये पंजा ताकतों के इत्थे मॉडल आ गुरु महाराज गुरु नानक गुरुद्वारे। सब तेरी तू मेरा प्रीतम, सब तेरी तू मेरा प्रीतम, निज बार गुरु रंग रावे निज बासुर रंग रावे, नानक प्रो। हाँ जी वाहगुरु जी, ये साडा लॉबी एरिया जो पंजाबी स्कूल ग्राउंड टू ते, तो इत्थे साडे पुरातन शहीदां दीआं तस्वीरां कि जिन्हें भी साडे सिखां ने शहीदियां पाईआं साडी कौम ले, तो बाकी इत्थे ब्रिटिश हिस्टरी का भी हैगा।
ਠੋਕਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਹਾਵੇ ਬਾਬੀ ਹਾ ਪ੍ਰਭ ਬੋਲੇ ਪ੍ਰਭ ਬੋਲੇ ਪ੍ਰਭ ਬੋਲੇ ਓ ਕੇਲ ਬਾਣੀਆਂ ਓ ਕੇਲ ਬਾਣੀਆਂ ਓ ਕੇਲ ਬਾਣੀਆਂ ਓ ਕੇਲ ਬਾਣੀਆਂ ਸਾਤਨ ਸਭ ਰਸ ਚੋਲੇ ਸਾਤਨ ਸਭ ਰਸ ਚੋਲੇ ਅੰਕ ਸਮਾਣੀਆਂ ਅੰਕ ਸਮਾਣੀਆਂ ਬਾਬੀ ਹਾ ਹਾਂਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਲਦੇ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਗਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੇ ਆਪਾਂ ਕਮਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਬਣਾਏ ਆ, ਇਹ ਨਵੀਂ ਆਲੀ ਹੋਈ ਆ। ਇੱਧਰ ਫਾਇਰ ਸੇਫਟੀ ਡੋਰ ਆ, ਇਹ ਅੱਗੇ ਬਹੁਤ ਭੀੜੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਪੁਰਾਣੀ, ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨੀਵੀਆਂ ਛੱਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ। ਤਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਥਰੂਮ ਜਿਹੜੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਆਪਾਂ ਵੈਟ ਰੂਮ ਬਣਾਏ ਆ ਗਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਵਾਲੇ, ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਨਵੇਂ ਆ। ਇੱਧਰ ਹੈਗੇ ਗਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੇ ਬੈਡਰੂਮ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਬੈਡਰੂਮ 1। ਇੱਧਰ ਹੈਗਾ ਬੈਡਰੂਮ 2। ਤਾਂ ਉੱਧਰ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸਟੋਰੇਜ ਰੂਮ ਹੈਗੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬਿਲਡਿੰਗ ਵੇਸਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਾਂ ਵਰਤੀ ਆ। ਆ ਜੀ ਵੈਟ ਰੂਮ ਨੰਬਰ 2। ਵੈਟ ਰੂਮ ਨੰਬਰ 3। ਆ ਅੱਗੇ ਬੈਡਰੂਮ ਨੰਬਰ 3, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਾਫੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ। ਬੈਡਰੂਮ 4, ਇੱਧਰ ਬੈਡਰੂਮ 5, ਬੈਡਰੂਮ 6, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਇਹ ਸੀ ਗਿਆਨੀਆਂ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਗੁਰੂ ਘਰ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਪ੍ਰੋਗਰੈਟ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ ਆ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਕੂਲ ਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣਾ, ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਵੇਂ ਸਾਲ 'ਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣਾ, ਕਾਫੀ ਹਨੇਰਾ ਇੱਥੇ। ਸੋ ਇਹਦੀ ਆਪਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰੂਗੇ, ਸਾਰਾ ਮਾਡਰਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕਰੂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਆ ਬਹੁਤ ਖਾਸ ਆ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਵਿੱਚ, ਕਿ ਅਗਲੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਆ ਕਦੇ ਭੁਲਾਉਣ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਿਲਡਿੰਗ ਆ ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣੀ ਆ, ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਮਾਡਰਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਆ। ਇੱਥੇ
काफ़ी पंजाबी स्कूल न्याणे पढ़ आते हैं सो ट्यूजडे तो थर्सडे सॉरी मंडे तो वैनसडे तो पंजाबी स्कूल होंगी है तो जी सा बिल्डिंग आ काफ़ी मॉडर्नाइजेशन करने वाली है महाराज की कृपा न साध संगत के संयोग के नाल आपां ये भी कार्ज पूरे करूँगे अगले साल। हाँ जी वाहेगुरु जी ये सो जी आप नवा एंट्रेंस बनाया हजे इतने ग्रिला लगनिया गेट लगने हैं उस पास भी मेन एंट्रेंस से गेट लगना हजे इतने गुमटा रहनिया बाकी तुसी देख दे बंदी छोड़ दियाँ लाइटा लाइया उतले गुमट तो हो गए उत्थे भी हजे लाइटा फिनिश करने वाली पर बाकी थोन दिखा दे नवला गुरु घर का एंट्रेंस इधर होगा इतने जिम्मे तुम देख सकते डिसेबल लिफ्ट सियाने वाले हैगी है एंट्रेंस जाके जिन्हें भी गुरु घर के रुमाल सैटक पहले इधर आते शीशा भी लाया इन्होंने गाह इधर आप नवे वाशरूम बनाया ये भी बहुत पुराने से जी सत्संग जी सारा मॉडर्न बाथरूम बनाता है जिमें जो गुरु घर सत्संग आने उन्होंने पता उन्हें किन्ने पुराने से वाहेगुरु जी आ नवे डिसेबल्ड टॉयलेटां बनाईआं आ लेडीज वाशरूम है आ न्याणे दी नापी दी असूलतां ले बनाया स्टॉप ऐसे कने आ लेडीज वॉशरूम आ वाहेगुरु जिहड़ा आपां उत्ते म्यूजियम दा दीवान हॉल सीगा वो आ दरवाजिआं राही जा हुंदा उत्ते नूं तुसीं देख सकदे सारा नवा एरिया बाकी उधर पाले पासे फायर एग्जिट डोर जी सत्संग जी ये है इतने हैंड वॉश बेसन सो हाथ सुचे गानू तो बाकी आ पैर सुचे गानू भी आप सहूलत इतने कीतियाँ बाकी सत्संग जी आ जेंट्स के शू एरियर बखरा ही रखे आ हाँ गाह लेडीज शू एरिया आ हुण आपां मेन लॉबी एरिए चले हाँ जिथे लंगर हॉल च भी जा होंदा इत्थे गुरु घर की इनकुआरी ऑफिस होनी है कि जो बुकिंग होनी है इत्थों होनी है गां हजे आपां अगले साल किचन दी प्रोजेक्ट सारी रीवेनोवेशन करनी ये काम हजे रहिंदे आ आ वाहेगुरु जी लंगर हॉल सारा आपां रीवेनोवेट कीता सीगा ये बिल्डिंग प्रोजेक्ट तो पहला शुरू कीता सी हाँ वाहेगुरु जी जे किसी नूं शास्त्रां दी जां कड़ियां दी जां कोई सिख इतिहास की कोई चीज़ लोड़ ये इत्थे साडी इतिहासिक ककारां दी दुकान हाँ जी सत्संग जी आ जी आपां लेडीज़ रूम ने बनाया कि लेडीज़ इत्थे बह सकदे आ तां बाकी जो जिन्हां परिवारां दा खंड पाठ की सेवा होंदी है उन्हां लई भी आ रिहायश हैगा बैठन नूं गां हाँ तुसीं देख सकते लॉबी विच भी हैंड बेसन आ तो वॉश पैरां लई सहूलतां गाह फिर आप हम दीवान हॉल वाल चल जाने आह गाह हैगी मेन साडी ऑफिस
ਜਿੱਥੇ ਕਮੇਟੀ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇਹ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਸਾਡਾ ਦੀਵਾਨ ਹਾਲ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਸਾਰਾ ਰੀਵੈਨੋਵੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਾਠ ਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਦਾਂ ਸਾਸਨ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਹਰ ਸੱਚਾ ਗੁਰ ਭਗਤੀ ਪਾਏ ਸਾਡੇ ਮਨ ਵਸਾਉਣਿਆ ਰਹਾ ਸਤਿਗੁਰ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਸਭ ਕਿਸੇ ਪਾਏ ਦੇਹੀ ਮਤਾ ਕਰ ਲਾਗਾ ਤੇ ਹਾਂ ਪਰ ਪਾਏ ਸਤਿਗੁਰ ਦਾਤਾ ਸਭਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੂਰਾ ਭਾਗ ਲਾਉਣਿਆ ਇਹੋ ਮਨ ਮੈਂ ਲਾਇਕ ਪਾਏ ਅਸਰ ਮੈਂ ਲਾਗੀ ਹੋ ਦੂਜਾ ਪਾਏ ਸਾਡੀ ਨਦੇ ਸੰਤਰ ਭਵੈ ਹੰਕਾਰੀ ਔਰ ਬਨੇ ਨਾ ਹੋ ਮੈਂ ਮਨ ਲਾਉਣਿਆ ਸਤਿਗੁਰ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਮਨ ਜਾਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇਹ ਹੈਗਾ ਸੱਚਖੰਡ ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਸੇਵਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਬੇਸਮੈਂਟ ਆ ਇੱਥੇ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਲਈ ਲੰਗਰ ਚੱਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਮੇਨਲੀ ਆਪਾਂ ਇਹ ਬੋਕਸਿੰਗ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਟੀਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਲੇਡੀਜ਼ ਫਿਟਨੈਸ ਕਲਾਸਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਮ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹ ਹਜੇ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਨਵੀਂ ਕਾਰਪਟ ਪਾਉਣੀ ਆ ਪੇਂਟ ਵੀ ਰਹਿੰਦਾ ਕਾਫੀ ਆਪਾਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਾਫੀ ਹਜੇ ਰਹਿੰਦਾ ਸੋ ਇਹ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਫਿਟਨੈਸ ਲਈ ਆ ਬਾਕੀ ਜੇ ਥੱਲੇ ਦੇ ਬਾਥਰੂਮ ਵੀ ਹੈਗੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮਸ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਨਵੇਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਕਰੂੰਗੇ ਸੋ ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਇਹ ਹੈਗੀ ਸਾਡੀ ਜੀ ਐਨ ਜੀ ਜਿਮ ਇਹ ਲੇਡੀਜ਼ ਲਈ ਵੀ ਆ ਜੈਂਟਸ ਲਈ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਹਜੇ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਲਈ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਜਣੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹੈ ਵੇਟਸ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਵਿੱਚ ਫਿਟਨੈਸ ਕਾਫੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਨਿਆਣਿਆਂ ਲਈ ਅਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਲਈ ਵੀ ਹਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪਾਸਲਾ ਬੋਲਦਾ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਦੇਣ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜੋ ਆਪਣਾ ਜਿਮ ਬਣਾਇਆ ਇਹਨੇ ਸਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਪੁਰਾਣਾ ਕੱਢ ਕੇ ਨਵਾਂ ਪਾਇਆ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਣੇ ਬੋਕਸਿੰਗ ਵੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਹੋਰ ਸਾਰੀਆਂ ਗੇਮਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਇੱਥੇ ਕਰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਅਤੇ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਟੂਮੰਡੇ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸਿਆਣੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜੰਗ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਤੱਕ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਚੱਕ ਕੇ ਸਾਰੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਪਾਈਆਂ ਹੁਣ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੁਨਾਮ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੇ ਆ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਜਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆ ਉਹ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਨ ਆਪਣਾ ਰੋਸ਼ਨ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਨ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਕਰਕੇ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਇਹ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਨਾਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਲੈਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਹੈਗੇ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਉਸਤਾਦ ਭਲਵਾਨ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਖਾ ਲੂਗੇ ਕਿ ਸਿਆਣੇ ਵੀ ਹਜੇ ਜਿਮ ਵਿੱਚ ਵਰਤਦੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਲਉ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸਤਿਸੰਗ ਦਾ ਪੈਸਾ ਲੱਗਿਆ ਗੁਰੂ ਘਰ 'ਤੇ ਤਾਂ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸੇਵਾ ਚੱਲਦੀਆਂ ਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਲਿਆ ਸੋ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਸਾਡੀ ਮਾਫ਼ ਕਰਨੀ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੰਦਰਪਾਲ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਗਾਹਾਂ ਪਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੂਗਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪਹੁੰਚਿਆ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੋ ਕਿ ਲੈਸਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ
गुरुद्वारे दे विच जिहड़ियां चीज़ां लोड़ींदियां चीज़ां सी उन्हां दा बहुत उन्होंने सुधार किया है ते ओ सारा प्रोग्राम तुसीं देखिया है ते हुण इस वेले मेरे नाल बैठे ने सरदार अजमेर सिंह जी बसरा जिहड़े कि इत्थों दे मुख प्रबंधक ने सेवादार ने उन्हां तों थोड़ी इस गुरुद्वारा साहब दा इतिहास जाणांगे उन्हां नूं किहड़ियां किहड़ियां जातों उन्हां ने टेक ओवर किया जां उन्हां नूं संगतां ने सेवा बख्शी आ उन्हां नूं किहड़ियां किहड़ियां मुश्किलां दा सामना करना पिया किहो जिहियां मुश्किलां जां कोविड दे दौरान की उन्हां ने देखिया जां परख्या वो सारा जिहड़ा वरतांत है वो साडे नाल सांझा करनगे। आओ सब तों पहलां उन्हां नूं फतेह बुलाउंदे हाँ जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। हाँ जी, तुसीं शुरुआत विच दसो कि ये गुरद्वारा साहब किवें इसका स्थापना हुई जां किहड़ियां किहड़ियां मुश्किलां तुहानूं आईआं जी। सब तो पहला जी बहुत बहुत धन्यवाद है सिख चैनल का जोड़ा कि गुरु नानक गुरद्वारा नाइन होली बोन लैसटर विखे अज जी कि ओपनिंग जी गुरु महाराज की अरदास करके आग्या लैके तो ओपनिंग सैरोमनी की आए हो तो थोड़ा बहुत बहुत प्रबंध वालों तो मेरे वालों तो आई संगत वालों भी बहुत बहुत धन्यवाद है जी सिख चैनल का जोड़ा तुम अज लैसटर आए हो। तो सब तो पहला मैं जिस वेले लैसटर के आया से मैं पहलों बोलहैप्टन से जी तो 1964 के मैं इतने लैसटर आया तो जल्द आके देखा तो किराए के उत्ते गुरद्वारा सगा जी तो सेंट स्वीर रोड के उत्ते कैथलिक चर्च सगा जी उन्हों का हॉल ले आया सगा तो इतने गुरु महाराज की सवारी जी है जी प्रीतम सिंह तखर 19 गोविंदर रोड के उत्ते उन्होंने को होंगी सी ते उन्हां दे नाल रणजीत सिंह जी माल गुरबख्श सिंह होनी जी जिहड़े पहला प्रैजीडेंट रहे ने रणजीत सिंह जिहड़े माल से जनरल सैकटरी सीगे जी ते उन्हां दे नाल उस वेले जिले चौड़ च आए तो जुड़न दा बहुत मौका मिलिया। फिर जिस वेले जी प्रोग्राम उत्थे जिले पहला प्रोग्राम किया गया जी 1960 दे विच किया गया सीगा जी ते पंजवें पातशाह साहिब श्री गुरु अर्जन देव दा शहीदी दिहाड़ा सीगा जी तो रिचड़ दे विच साडे सारे फाउंडिंग काम करते सके जिन्ने भी नौजवान से उस वेले हुण तां भावें कुछ है गए या कुछ गुरु महाराज नूं प्यारे हो गए ने ते उन्होंने फैसला किया भी चलो आपां शहीदी गुरपुरब साहिब श्री गुरु अर्जन देव दा मनाईए ते किराए ते लै के ते हर संडे फिर जी सवारी जिहड़ी आ लियाउणी ते नाल चादरां वगैरह घरों लियाउणियां लंगर पाणी बना के लियाउणा ते प्रसाद बना के लियाउणा ते सारिआं ने रल मिल के जिन्नी कु संगत उस वेले हुंदी सी ते उत्थे मनाउंदे रहे जी। उस तो बाद ब्रिटिश गौरमेंट ने 1962 दे विच इक मर्द मंगेतर दा कानून कढ़िया जी जिहदे विच बच्चिआं दे रिश्ते शुरू होए ते जिस वेले बच्चे शुरू होणे आउणे शुरू हो गए ते साडे लई प्रॉब्लम सी लैसटर दे लई ਵੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਸਾਊਥ ਹਾਲ ਜਾਂ ਸ਼ੈਫਰਡ ਬੁਰਸ਼ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਉਂਦੇ ਸੀ। ਫਿਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਕਿਰਾਏ 'ਤੇ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ 1968 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਨਿਊ ਵਰਕ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਫਾਈਵ ਨਿਊ ਵਰਕ ਕੈਥਲਿਕ ਚਰਚ ਸੀਗਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਕੂਲ ਸੀਗਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ 9,500 ਪਾਊਂਡ 'ਚ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜੀ ਜਿਹਦਾ ਅਸੀਂ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਇਕੱਤਰ ਕਰਕੇ 5-5 ਪਾਊਂਡ सेवा करके सेवा ले सारी संगत के कोलों घर तो जाके थोड़ी संगत जी सवाई सी फिर भी असी 4,000 पाउंड इकट्ठा कर लिया 5,500 का लोन लिया तो फिर 1968 तो लैके जी 89 तक उत्थे जिहड़ी सेवा चलती रही है ते नाल एतवार नूं पंजाबी स्कूल भी उस वेले चालू किया जी ते नाल जिहड़ी जिम भी चालू की गई जिम कर चालू करन दा मतलब ये भी जिहड़ी साडी नौजवान पीढ़ी सी उन्हां नूं पुठे कमां तों पबां चों क्लबां चों रोकण दे लई एक स्पोर्ट्स क्लब जिहड़ी बनाई गई वेट लिफ्टिंग क्लब बनाई गई कबड्डी क्लब बनाई गई हॉकी फुटबाल ये सारिया चीज़ा जोड़ा अंडर द गुरद्वारा फिर चल दिया रही जी। तो बाद सू 89 दे 88 दे विच सानू प्रॉब्लम आ गई पार्किंग प्रॉब्लम आ गई सिटी दे विच गुरद्वारा सी तो फिर इतने 9 होली बोन जोड़ा जी जगह ले गई जिहड़े कि तकरीबन 500,000 के लागे छागे सी जी तो इनू फिर गुरद्वारे की शक्ल दे विच चेहरा मोहरा लिया तो वो जिस वेले फिर बच्चे जोड़े आते मर्द मंगेतर तो उन्होंने सानू रिश्ते जिहड़े आ ब्याह शादियां सारे घर नूं बहुत सहूलतां हो गईआं लेकिन उस वेले भी बाले कोई बरातां नहीं सी हुंदियां 10-15 जी हुंदे सी देखो बाला ही तकड़ा बंदा हुंदा सी बाला ही वड्डा सी सद्दा पत्तर दे 50 ते वाधू कदी भी नहीं सी किसे दे हुंदे जी लेकिन अज कल तां हज़ारां दी तादाद दे विच हुंदे ने फिर उस तों बाद जी असीं 89 दे विच इत्थे मूफ हो गया जी इहनूं गुरद्वारे दी शक्ल दित्ती गई ते जिहदे विच कि संगतां ने बहुत ही साथ दित्ता
तो जिहड़े तीन ग्रुप बनाए गए सी कलैक्शन दे विच जथेदारियां दित्तियां गईयां उन्होंने डोर टू डोर जा के सारी कलैक्शन करके तो इस गुरुद्वारे नूं अप टू स्टैंडर्ड ते लिआंदा गया जी। तो जिहड़े नाल दी नाल असी 69 दे विच सफरलैंड स्टेडियम टूरनामेंट शुरू कीते सीगे तो वह तकरीबन 18-19 साल टूरनामेंट उत्थों चलते रहे। 1984 जब हरिमंदर साहब ते अटैक होया तो उस वेले टूरनामेंट नहीं किया गया, वाइकआउट किया गया तो प्रोटेस्ट किया गया तो बाद दे विच फिर चलते रहे। लेकिन हुण जिहड़े टूरनामेंट भी है वह भी प्राइवेट हो गए रहे हैं, अंडर द गुरद्वारा नहीं अगे गुरद्वारा साहब चलाउंदा सीगा जी। तो सानू ये हो गया भी ब्याह शादियों लई सहूलतों लई सुख ते दुख के समयां दे विच जिहड़ा गुरु घर सीगा जी तो चलता रहा बनाउंदे रहे। तो हुण जिद्दां जिद्दां गुरद्वारा चले जांदा बहुत सारे प्रबंधक चेंज होंदे रहे आउंदे रहे। तो लेकिन 2017 के बच्चे साड़ी एक AGM हुई वो फैसला किया गया सगा जी। AGM के जोड़ा प्रोफेसर मेडली 300 कुछ थोड़े बहुते बंदे उपर सके तो उत्थे ये फैसला किया गया भी आप गुरद्वारा नवा बनाइए तो AGM के कि जे इन केस है नहीं प्रॉब्लम आ जाए फिर आप जी रीमोडनाइज करिए गुरद्वारे। तो तीसरा एजेंडा सी जी जे जिहड़ी भी चीज़ दोहां चों उस वेले बनूगी प्रबंधक कमेटी तो नाल 6 साल की कमेटी जिहड़ी एक्सटेंड की गई। तो 6 साल की कमेटी एक्सटेंड की गई जिहड़ा कि जनानी मसली पास किया गया जी। उहदे विच फिर जिले असी फिर प्लैन प्लून रेडी किए तो फिर करोना आ गया जी। 2-2.5 साल करोने के लग गए तुहानू पता प्लैनिंग दियां बड़ियां प्रॉब्लम पैंदियां, प्लैनिंग दे विच भी सानू काफ़ी समां लग गया। तो चलो जिस वेले असी काम शुरू किया गया तकरीबन 2 साल का समा हो गया जी। तो बिल्डर जिहड़े आ बहुत नैचुरली कंपनी सानू मिली जी, मिडलैंड बिल्डर ते सोता बिल्डर, तो जिन्हां नौजवानों ने बहुत ही हंबला मारिया, हंबला मार के जिहड़ा साडा प्रोजैक्ट सीगा जी इहनू तैयार किया। तो जिहदे विच साडा ये फैसला सीगा भी एक तो असी सारे दे सारी जिहड़ी आ रीमोडनाइज जिहदी कीती, पहला असी सचखंड किया जी। सचखंड तो बाद जिहड़ा नंबर हाल 1 आ जी उन्हों रीमोडनाइज ते नाल नवी पालकी साहब नवी स्टेजा सारा बना गया जी। उस तो बाद जिहड़ा सी म्यूजियम हाल एंड हाल नंबर 2 जिथे कि इत्थे दी एलिजबथ ऑफ सैकंड जिहड़ी आई सी 2000 दे विच उन्हां दी ओपनिंग है वो सिख म्यूजियम खोलिया गया सीगा जी। तो जिहदे विच बहुत सारे अपने पंजाबियों की बहुत मेहनत सी, सरूप सिंह ने आर्टिस्ट सीगे जी ते उन्हूं असी सिरे चाढ़िया जी। सिरे चाढ़न तो बाद उस तो बाद फिर साडा जिहड़ा प्रोजेक्ट कल्ला कल्ला बारी बारी जी असी फिर जैम सिंह जी नौजवानों ने जैम बहुत पुराना हो चुका जी समान वो सारा समान नवा पा के दिता जी। कमेंट्री सेंटर जिहड़ा आ ट्यूजडे एंड जिहड़ा थर्सडे चलता जी नौजवान जिहड़े बजुर्ग आउंदे ने ते जिहड़े बीबियां हैगियां बीबियां सोमवार नूं भी प्रोग्राम करदियां, मंगलवार करदियां, बुधवार करदियां ते वीरवार भी करदियां जी। तो ये बीबिया के सारे प्रोग्राम होंगे ने तो बाद दे विच असी सारा ये जिन्ना पुरानी बिल्डिंग सी गुरुद्वारे दी इहनूं सारी बिल्डिंग नूं रीमोडनाइज कर दिता। एक जे रहिंदा तो साले साडी बेसमेंट रहिंदी है जी जिथे जनेता दे लई चलदा चाह पानी चलदा। तो उस तो बाद असी जिहड़ी नवीं बिल्डिंग का प्रोजैक्ट तैयार किया सीगा जी वो बिल्डिंग जिहड़ी आ शुरू हो गई जी, जिहड़ा कि गुरु महाराज दी पार कृपा दा 6 बैडरूम जिहड़े ग्यानियां दे बणाए जी जथेआयां दे वास्ते ते नाल उत्थे 3 शावर बनाए गए ने ते नाल ही टॉयलेट सिस्टम सारा जी। ते उपरला हाल जिहड़ा नंबर 2 सी उत्थे टॉयलेट सिस्टम नहीं सी हुंदा, सारे थल्ले आउणा पैंदा सीगा जी। ते उपर एक डिसेबल टॉयलेट भी लाई आ तां कि जो संगत कई बारी हवी नबी हुंदी आ ते थल्ले नहाउणा पवे तां उत्थे अपने सारा। ते इस प्रोजैक्ट नूं जी फिर सारे नूं रेडी करके कंप्लीट जिले हो गया सारा जी, क्योंकि साडे टॉयलेट सिस्टम जिहड़ा बनता सी सानूं बड़ी प्रॉब्लम आउंदी सी, सियाणे बजुर्गां नूं प्रॉब्लम आउंदी सी, थल्ले बेसमेंट दे विच जाणा पैंदा सीगा जी। ते जिले गुरद्वारा तकरीबन सानूं सोमवार पता लग गया भी सानूं इस वीक दे विच बिल्डरां ने जिहड़ा गुरद्वारा रेडी करके सानूं दे देना है सौंप देना है। तो फिर असी संगत तक अप्रोच की, संगत नूं बेनती की, तो कोहिनूर नूं असी एक ऐड दी जिहदे विच प्रोमो दी वी जिहड़ी संगत नूं पता लग जाए वी असी, तो सिख चैनल नूं भी इनविटेशन दी जी कि जिहड़ा कि असी अपने शुक्रवार नूं 10 तरीक नूं 2 बजे दी ओपनिंग कर रहे हैं जी। पहला समुची संगत बहुत ही हमला मारिया संगत ने, बड़ी संगत आई जी और सारे गुरु घरों चों संगत आई, प्रबंधक आए गुरु घर के भी, तो जिन्हां ने आके सारा जिहड़ा प्रबंध का काम किया सी ते जिहड़ा भी ये सेवा हुई है ये सारी गुरु महाराज की सेवा
जिहड़ा दसौंद कढ़िया गया जिहड़ा गोलक दे विच पाया गया जी उत्थों ही सारी सेवा हुई है जी। कोई प्रबंध नहीं गुरुद्वारे तो किसी भी बैंक दे कोलों कोई लोन नहीं चक्या जी। जिहड़ा साढ़े सिर ते करजा सी 5.5 लाख का असी कार पार्क लिया 1.5 लाख का घर लिया सी प्लस वकीलों दीआं फीसां प्लस जिहड़ा उहदे ते स्टैंप ड्यूटियां वगैरह जो भी लगियां उह वक्री गल है लेकिन उह सारे दा सारा जी असी क्लीयर कर दिता जी। क्लीयर करके तो जिहड़ा हुण अज भी जिहड़ा प्रोजैक्ट चलिया अज संगत दे हवाले जिहड़ा ये प्रोजैक्ट किया गया संगत ने ओपनिंग जिहड़ी की गई है तो उहदे विच भी सबनूं दस्सिया गया भी जिन्ना भी गोलक चों माया दसौंद आया तो असी वह सारे का सारा उत्थों लाया कोई किसी कोलों कोई लोन नहीं चक्या गया। गुरुद्वारा इस वेले तुहाडा साडा क्लीयर है सारा जी किसी का कोई पेंडिंग जिहड़ा कोई बिल साडे कोल नहीं रहिंदा जी ते समय नूं मुख रखदे आ जी ते मैं मेरे ख्याल आ कि सुकून करदा इत्थे ते संगतां ने साडा बहुत साथ दिता जिहड़ी भी संगत आई आ उन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद है बड़ा ही एप्रीशिएट किया सिख चैनल का बहुत धन्यवाद है जी। तो एक दो सवाल होर भी करने असी काफ़ी डिटेल जानकारी दी और मैं बड़ा मशहूर है जो तुम इन्नी कार्रवाई की है थोड़ा जहा आप ये भी देखना है कि जोड़े गुरुद्वार का जो फ्यूचर है भविख है क्या कि भावें असी दुनिया के किसी भी मुल्क बैठे हाँ थोड़ी आवाज़ है सारे यूके यूरोप के और आस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड कैनेडा तक जा रही हैगी उन्होंने ये दसया जाए कि आने वाली पीढ़ियां बच्चों गुरुद्वारों के नाल जोड़न का किहो जिहा उपराला करना चाहिए खास तौर पर पंजाबी पढ़ाने वास्ते पंजाबी स्कूलों की की अहमियत होनी चाहिए ये बारे में थोड़े जे विचार दिओ। एक्चुअल जो पंजाबी स्कूल सगा जी जो असी संडे स्कूल लाते थे पहलों क्योंकि संडे खुलता हों लेकिन जदों तो असी तकरीबन फिर न्यू बॉक्स कंटिन्यू हो गया उत्थे रैगूलर स्कूल हो गया इतने 9 होली बोर्न चाहे जी स्कूल साढ़ा वक्रा ही है शायद तुम्हें भी वो फोटोग्राफी बाहरों की होगी तो साडा ए लेवल ओ लेवल तक जरा प्रोजैक्ट होंगे सके जी बहुत सारे बच्चे इतों जोड़े आ क्वालिफिकेशन इदा की टॉप लेवल के उत्ते जो जॉबा के बहुत सहाई हो क्योंकि एक एक्सट्रा नॉलेज उन्होंने हो गई सी जी हूँ भी इस तरह पंजाबी स्कूल चल रहा जी साढ़े जे कोई नॉन टीचर है जी सारे पेड आ कोई वलंटरी वर्क नहीं कोई भी असी रखे जी पंजाबी स्कूल की जी मैनेजमेंट कमेटी वो साड़ी वक्री चल रही है तो लेकिन असी कोशिश साड़ी बड़ी है जी अपनी पीढ़ी सांभण के लिए पर इन्ना मुश्किल हो चुका जी जे यूरोप के संगत ना आती तो हो सकता पॉसिबली है साढ़े गुरुद्वारे पर इफेक्ट पैंदा तो साढ़े स्कूलों पर इफेक्ट पैंदा जी तो लेकिन गुरु महाराज की पार कृपा उन्होंने नाल मुड़ के साढ़े गुरुद्वारों भी रौनक लगियां स्कूलों भी रौनक लगियां जी वध तो वध जिहड़े असी प्रोग्राम दे रहे हैं तो जिहड़ा ट्यूजडे एंड थर्सडे साढ़े किक बॉक्सिंग बारा छोटे छोटे बच्चे 7 साल तो लैके 9 साल तक करते हैं जिम वक्री चलती है जी साड़ी सारा बच्चों जोड़न के लिए काफ़ी उपराले सिखी कैंप भी लगते हैं जी तो बाकी सारे के सारे प्रोग्राम जोड़े आ जी वो प्रॉपर कर रहे हैं ताकि जोड़े नौजवान इंट्रस्ट है बच्चे बच्चिया उन्होंने असी सारा जोड़े आ वख वक्रे डिपार्टमेंट बुलाए आ जी सारियां नूं पंजाबी सीखण वास्ते भी कीर्तन सीखण वास्ते जोड़ी सीखण वास्ते सब कुछ वो प्रॉपर अरेंजमेंट किए जाते हैं जिदा जिदा साढ़े को बच्चे बच्चियां आते हैं उन्होंने कर रहे हैं जी कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों नूं नाल जोड़िए लेकिन साडा तो जोड़ लगा है बहुत जी गुरु महाराज कृपा करे बच्चों के भी इधर नूं यू टर्न की है लेकिन 84 तो बाद काफ़ी यू टर्न हुई है कि नौजवानों ने सारे सिखी स्वरूप के बहुत सारी संगत आई है जी। अखीर पहला तो असी मेरे ख्याल उन्होंने रूहों भी याद करते हैं तुम गल की प्रीतम सिंह तखर होना की बड़ा योगदान से रणजीत सिंह महाल गुरबख्श सिंह उन्होंने बड़ा योगदान से अज के युग के मीडिया का बहुत रोल है तुम सिख चैनल में सेवा का मौका दिता तुम इस मीडिया के रोल बारे की कहना चाहते हैं दो शब्दों इन्ना जी जिहड़ियां बिछड़ गई रूहां जी जिन्होंने साडे नाल साथ दिता काम किया असी उन्होंने नाल साथ दिता एक्चुअल तो उन्होंने सानू माण बख्शे सानू इत्थे इस सेवा करन दा उन्होंने सानू मौका दिता तो उन्होंने श्रद्धांजलि भेट करदे आ बाकी जिहड़ा मीडिया जे मीडिया ना हुंदा तो अज इन्नी एकत्रता ना हुंदी तो ये मीडिया दी जिहड़ी आ जी जे मीडिया ना हुंदा तो 1984 का हमला ना हुंदा ते मीडिया करके असी जिहड़े आ साडे बच्चे हाँ जी मीडिया का बहुत देण आ जी तो जिहड़ी कि सारी दुनिया तक वर्ल्ड तक मिंटा सकेंटा दे विच खबर चल जाती है जी गुरु महाराज जिहड़ा सिख चैनल है जी साढ़े इत्थे नाल दे बिल्कुल दिल्ली पहली बिल्डिंग आउंदी आ नाइट क्लब खोलन लगे सीगे जी तो सरदार जगतार सिंह जी तो अपने बच्ची अमन ये दोनों आए बिल्कुल सदे नहीं सके अपने आप आए जी उन्होंने सारी रिकॉर्डिंग की जाके दिखाली भी
और साड़ी साइन पटीशन दे बेचे उन्होंने बहुत सिख चैनल ने उस वेले हिस्सा पाया जेडी के उन्हों अप्लाई जरा किया विड्रॉ किया गुरुद्वारे दे बेच आके अपालोजी की उन्होंने जिन्होंने अप्लाई किया असी विड्रॉ कर लिया तो असी उन्होंने जाके भी धन्यवाद करके आए भी जी शराब करना असं इतने नहीं खोल देना तो साडा कौंसल ने भी बहुत साथ दिता पटीशन दे विच संगत ने साथ बहुत दिता तो सिख चैनल ने साडी पटीशन का बहुत ही अंगारा भरिया तो जगतार सिंह दे बीबी बच्ची अमन जिहड़े आए दोहां ने इत्थे तकरीबन घंटा दो घंटे लाए जी साडे कोल तुहाडा भी जी आया तुसीं भी आए हरविंदर जी आए ने तुहानूं तुसीं तां जाणे पछाणे आ ते तुहाडा बहुत धन्नवाद है सिंदर जी माल साहब ते तुसीं जिहड़ा अज सुबह तो आके सारा प्रोग्राम तुसीं ये रिकॉर्डिंग किया संगतां दी पहुँचाउणा वर्ल्ड तक पहुँचाउणा तुहाडा बहुत बहुत प्रबंध वालों मेरे वालों बहुत बहुत धन्नवाद है तुहानूं जी आखदा बधाई भी दिंदा जी वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।